तो हेलो गाइस, आइए जानते हैं सोते वक्त हम खराटे क्यों मारते हैं। तो देखो, बेसिकली जब हम सांस लेते हैं तो हवा हमारी नाक से होते हुए हमारी गर्दन तक, हमारे विंड पाइप से लेकर हमारी छाती तक पहुंचती है। जब हम उठे रहते हैं तब हमारी कोई भी मसल रिलैक्स कंडीशन में नहीं होती, और जब हम सोते हैं तब हमारी सारी जो मसल होती है वो रिलैक्स कंडीशन पे होती है। तो इसी वजह से जो हमारी सांस लेने वाली जो मसल है वो भी रिलैक्स पोजीशन पे होगी, और जो हवा है वो क्या होगा, प्रेशर से होते हुए वो गर्दन तक चला जाएगा। इसी वजह से क्या होगा, हमारी जो सांस लेने वाला मसल है वो क्या होगा, वाइब्रेट होएगा, और फिर खराटे चालू।